نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. آمين يا رب العالمين. آية نمبر 273، للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. للفقراء ان فقیروں کے لیے ہے یا ان ضرورت مندوں کے لیے ہے، وہ جو گھر کر رہ گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی راہ میں یا اللہ تعالیٰ کے رستے میں. أحصروا حصارہ، حصارہ کا اصل میں مطلب ہوتا ہے کسی کو گھیر لینا، احاطہ کر لینا، احصار کر لینا نہیں ہم کہتے ہیں وہ، تو کسی کو حصار کر لینا جو ہوتا ہے، احصار نہیں، حصار کر لیا ہے تو گھیر لیا ہے، تو جو کہ اللہ کے رستے میں گھیر لیے گئے ہیں، مطلب کہ جو کہ اللہ کے رستے میں نکلے ہوئے ہیں، جہاد کے لیے نکلے ہوئے ہیں. یہاں پر جہاد کی ہی اصل میں بات ہو رہی ہے، اور پرانے زمانوں میں جیسے حج کے لیے بھی لوگ نکلتے تھے اور تعلیم کے سفر کے لیے لوگ نکل جاتے تھے، تو بہت بہت عرصے کے بعد واپس آتے تھے، ایسا نہیں تھا کہ فوراً واپس آ جاتے تھے. حج کے لیے جو لوگ نکلتے تھے کہ کتنے سوچے کتنا، اگر عراق سے جا رہے ہیں حج کرنے کے لیے تو اتنا لمبا سفر کر رہے ہیں، پیدل چل رہے ہیں، سواریوں پہ چل رہے ہیں، جانوروں پہ چل رہے ہیں، اور پھر واپس بھی آ رہے ہیں، تو وہ کافی عرصہ ٹائم، سال لگ جاتا تھا یا اسی طرح کچھ آگے پیچھے. اور جو کوئی پھر اس طرح جاتا تھا وہ پھر وہاں پہ جا کے کوئی تعلیم کے موقع ملتے تھے تو ان کو بھی ضائع نہیں کرتا تھا. پھر علم حاصل کرنے کے لیے لوگ نکلتے تھے دور دور تک. البتہ یہاں پر پرائمریلی کس کی بات ہو رہی ہے؟ جہاد پر نکلنے کی ہی بات ہو رہی ہے، لیکن فقیر، ٹھیک ہے، ان فقراء کے لیے جو کہ گھیر لیے گئے اللہ کے رستے میں، یعنی وہ غریب لوگ جن کا جو کہ اللہ کے رستے میں نکلے ہیں، تو اب ان کا ذریعہ معاش نہیں ہے. آج کل دیکھیں حج پہ جاتے تو ہم چھٹی لے کر جاتے، اس زمانے میں یہ سسٹم تھوڑی تھا، نوکریوں وغیرہ کے سسٹم تھوڑی تھے، جہاد وہ سوری بزنس تجارت کا سسٹم ہوتا تھا یا پھر ایگریکلچر کا سسٹم ہوتا تھا، آپ خود اپنا اپنا اگاتے تھے اور وہ کھاتے تھے، یا پھر آپ بیچتے تھے تو وہ کھاتے تھے. تو بیچنے کے لیے بھی آپ کا پریکٹیکلی شہر میں ہونا، اپنی دکان پر ہونا ضروری تھا، یا پھر آپ اگر کسی کے لیے بھی کام کرتے تھے تو کسی کے باغ میں آپ کام کر رہے ہیں اور کاشتکاری کی یا جو بھی کام کیا اس کے بدلے میں آپ کو چند کھجوریں ملی ہیں یا پیسہ ملا ہے ایٹسیٹرا، تو آپ وہ لے رہے اور جا رہے ہیں. لیکن جب آپ اپنی فیملی کو چھوڑ کے نکل ہی گئے، سفر پہ ہی نکل گئے، تو پیچھے فیملی بھی ڈیزرونگ ہو گئی، اس کے پاس بھی کچھ نہیں ہے، اور آگے اب آپ سفر پہ نکل گئے، نہ اے ٹی ایم مشینز ہوتی تھی، نہ کریڈٹ کارڈز ہوتے تھے، اور لوگ جو اس طرح اس زمانے میں سفر پہ نکلا کرتے تھے نا، جو تھوڑی بہت جمع پونجی وہ رکھتے تھے ساتھ، لیکن وہ ڈیفینیٹلی ختم ہو جاتی تھی. تو جب وہ ختم ہو جاتی تھی، ایون ہماری جمع پونجیاں ختم ہو جاتی، رستے میں پھر ٹک شاپس آتی ہیں، ریسٹورینٹس آتے ہیں، ہم وہاں سے پھر ڈفرینٹ چیزیں اویل کرتے ہیں، اے ٹی ایم جاتے ہیں، پیسے نکلواتے ہیں، تو ان کے یہ سب تو نہیں تھا. تو وہ کیا کرتے تھے کہ پھر رستے میں ہی اگر کوئی کام کی اپرچونیٹی مل گئی ہے کہ میں آپ کے لیے یہ تھوڑا سا کام کر دیتا ہوں، اس کے بدلے میں آپ مجھے کچھ کھانے کی چیز دے دیں، یہ سسٹم پھر چلتا تھا. اسی لیے جو یہ ہے مسافر ہیں، ان پر زکوٰۃ بھی ہوتی تھی، ٹھیک ہے. آج کل ہوگی کہ نہیں ہوگی، مصارف میں تو شامل ہے، لیکن وہ علماء سے ڈسکس کر کے کسی مسافر کو دیا جائے گا. ایسے مسافر کو اب مسافر اب ڈیزرونگ نہیں ہوتے کہ انہیں زکوٰۃ دی جائے، ٹھیک ہے، لیکن البتہ ان کا خیال رکھنا، ان کی مہمان نوازی کرنا، ان کی ضروریات کو پورا کرنا، یہ البتہ اسی طرح ضروری ہے جیسے کہ پہلے ضروری تھا. اور اگر ان میں سے کوئی ضرورت مند بھی ہے تو اس کو اس کی صدقہ دے کر اس کی ضرورت پوری کرنا، یہ بھی ضروری ہے. تو یہاں پہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ ان لوگوں کی جو اللہ کے رستے میں گھیر لیے گئے ہیں، جو جہاد پر نکلے ہیں یا تعلیم حاصل کرنے کے لیے نکلے ہیں، حج کے لیے نکلے ہیں، اور رستے میں انہیں ضرورت پڑ گئی ہے یا پیچھے ان کی فیملیز کو ضرورت پڑ گئی ہے،
तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनकी जरूरतों को पहले पूरा करो, क्योंकि वो अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं, उनका ख्याल, उनके खानदान का ख्याल जो तुम पहले रखो, और जो तुमने सदकात व खैरात देना है वो उनको भूल मत जाओ, उनको जहन में रखते हुए उन पर भी खर्च करो। तो वह तालीम के लिए, आपको पता है उस जमाने में अस्हाबुस सुफा भी होते थे, वो लोग जो कि सुफा में ही रहते थे। सुफा क्या था? मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो एक जगह बनाई गई थी उन लोगों के लिए जो कि रहते वहीं पे थे, और वहीं पे फिर तालीम हासिल करते थे, कुरान की तालीम, हदीस की तालीम, और दिन रात उनका यही काम था। सुफा के जो लोग थे ना, जिसको पहला मदरसा भी फिर कहा जाता है, कि पहला मदरसा था वो, जहाँ पर लोग रह रहे थे, हॉस्टल में रहते थे। हॉस्टल की तरह हमारे तो हॉस्टल्स में फैसिलिटीज होती है ना, उनके कोई फैसिलिटी नहीं थी, और इंतहाई मिस्कीन लोग थे बेचारे। तो वहीं पे रहते थे, तालीम और तरबियत हासिल करते थे, और क्यों रहते थे? इसी मकसद के लिए कि हम आपसे सलम की कंपनी में ही रहे हमेशा, और उनसे सीखते रहे। तो जब आपसे सलम वहां से चले भी जाते थे अपने घरों में, तो तब भी वो लोग वहीं पे रहते थे, एक दूसरे को कुरान सुनाते रहते थे और सीखते रहते थे। तो उनका एज सच कोई जरिया मुआश भी नहीं था। आप ऐसे समझें जैसे आजकल कौन कोई स्टूडेंट्स का जरिया मुआश नहीं है, ऐसे समझ लें, उन स्टूडेंट्स का जिनका नहीं है ना कोई कमाने का जरिया, उनकी मिसाल की तरह समझ लें। लेकिन इनके इन ये लोग तो वैसे भी मिस्कीन थे, इनका कोई जरिया मुआश इस वजह से भी नहीं था क्योंकि ये सारा टाइम ही आप सल्लम के साथ पढ़ने में लगा रहे थे। तो इन पर खसूसन कहा जा रहा है कि इनके ऊपर खर्च किया जाए, इन लोगों की जरूरियात का ख्याल रखा जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी जैसे जैसे माल ज्यादा आया है ना, खसूसन कब माल ज्यादा आया? खैबर के बाद, जंगे खैबर हुई है ना, गजवे खैबर हुई है 7 हिजरी में, एज फार एज आई रिमेम्बर 7 हिजरी में हुई है, 7 6 6 में मिसाक हुआ था, मिसाक हुदैबिया हुआ था, उसके बाद यस 7 में गजवा खैबर हुई थी, 8 में फतह मक्का हो गया था। ओके, और 8 के एंड पे 9th में जाके हुनैन और ताइफ की जंगें हुई थी, और उसके बाद फिर तबूक हुई थी, और तबूक के बाद आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 में क्या हुआ था? 9 में पहला हज भी हुआ था, 10 में अगेन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला हज हुआ था, हज्जतुल विदा। और उसके बाद 11 में, 11 हिजरी के बिगनिंग में ही, रबीउल अव्वल में ही आप सल्लम का विसाल हो गया। ये सारी डिटेल्स थी ना। तो गजवा खैबर की मैं बात कर रही थी, 7th हिजरी। 7th हिजरी वो साल था जब खैबर के बाद यहूदियों को निकाला गया, वो लोग बहुत ज्यादा दौलत छोड़ के गए, जमीने बागात खैबर की। खैबर बकायदा पूरा एक इलाका था, ठीक है, ऐसे समझे जैसे लाहौर के साथ कोई एक छोटा शहर मजीद मौजूद है, वो जो छोटा शहर था ना वो फतह कर लिया था, तो वो खैबर था। और खैबर में ये फिर सारी खजूरों के बागात, और यहूदियों की दौलत, और यहूदियों के लकड़ी के काम, और दरवाजे, और पता नहीं क्या कुछ, जो जो भी वो छोड़ के, बहुत कुछ वो ले गए, जो जो वो छोड़ के, वो फिर बहुत ज्यादा माले गनीमत आया। तो आपसे सलम ने जब वो भी आया है ना, तो हजरत फातिमा आपसे सलम के पास आई हैं, आपकी बेटी रजी अल्लाह तआला अन्हा, और उन्होंने आपसे सलम से कहा है कि या रसूलल्लाह, आपके पास मुझे पता चला है कि गुलाम आए हुए हैं ना, तो गुलाम भी ऐसे ही जब जंगे वगैरह होती थी तो गुलाम भी काफी सारे आते थे, तो उन गुलामों में से अगर एक गुलाम मुझे दे दें, और आपने अपने हाथ भी दिखाए कि देखिए मेरे हाथों पर आटा पीस पीस के छाले बन गए हैं, तो एक गुलाम अगर आप मुझे दे दें जो कि आटा पीस दिया करे। तो आपसे सलम ने फरमाया कि जब तक असहाबे सुफा मौजूद है ना और उनको जरूरत है, तब तक मैं नहीं दे सकता, ठीक है। और आपसे सलम ने हजरत फातिमा को क्या दिया था? तस्बीह फातिमा दी थी, उस वक्त तस्बीह फातिमा दी कि 33 टाइम्स सुबहान अल्लाह पढ़ो, 33 टाइम्स अल्हम्दुलिल्लाह, 34 टाइम्स अल्लाहु अकबर, ठीक है, और ये तस्बीह फातिमा है, ये पढ़ो तो तुम्हारी थकावट खुद ही दूर हो जाएगी, ठीक है। और आसा सलम ने फरमाया कि जब तक ये लोग मौजूद हैं, असहाबे सुफा मौजूद हैं, तो इनका ज्यादा हक है इस पर के मैं इन पर खर्च करूं, इनको सदका दूं, इनको खैरात दूं, इनको जक़ात दूं, एट्सेट्रा। यहाँ पर अलबत्ता सदके की बात हो रही थी, तो ये इनके ऊपर फिर वैसे भी आपसे सलम बाकी भी सहाबा को तरगीब देते थे, मोटिवेट करते थे कि असहाबे सुफा के ऊपर खर्च करें, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। बेसिकली ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन पर ही खर्च करना है, लेकिन
प्रायोरिटी के साथ ऐसे लोगों पे खर्च करें और इर्द गिर्द और भी लोगों पे खर्च कीजिए, लेकिन अगर आपको ये पता चलता है कि कोई अल्लाह के रास्ते में है, जैसे आजकल हम फलस्तीन में पैसे भेजते हैं, अल्लाह का शुक्र है कि ऐसे इंतजाम मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो लोग अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं, और वहां से जो अपील आती है ना वो भी अक्सर यही आती है कि हमारी फाइनेंशियली मदद की जाए, बाकी दुनिया के जो मुसलमान हैं जो जो कर सकते हैं वो फाइनेंशियली हमारी मदद करें। ठीक है, तो आपको याद होगा 215 में हमने क्या पढ़ा था, यस अलूनक माजा युनफिकून, वो सवाल करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या खर्च करें। ठीक है, खर्च करने का जिक्र यहाँ शुरू से चल रहा है ना कि क्या खर्च करें, ये सवाल पूछते हैं। तो अल्लाह ताला ने जवाब क्या दिया, कुल कह दीजिए मा अनफक्तुम मिन खैरिन, खैर यहाँ पे भी माल ही मुराद है, जो भी तुम खर्च करोगे ना माल में से, यानी तुम पूछ रहे हो कि क्या खर्च करूं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो भी खर्च करोगे, या चाहे वो माल दे रहे हो, खजूरें दे रहे हो, 10 रुपए दे रहे हो, 20 25 जो भी दे रहे हो ना, ये पहले समझ लो देना किसको है। तो वहां पर अल्लाह ताला ने पूरी लिस्ट बताई थी, फलिल वालिदैनी वल अक्रबीन वल यतामा वल मसाकिनी वबने सबील, के वालदेन को दो, अकरबीन को दो, यतीमों को दो, मिसकीनों को दो, और इब्ने सबील को दो। वालदेन अगर गरीब है उन्हें दे, रिश्तेदारों में अगर कोई गरीब है उन्हें दे, तो दो दो डबल डबल सवाब मिल रहा है, रिश्तेदारों को देने पे सिला रहमी का भी सवाब मिल रहा है और इनफाक फी सबीलिल्लाह का भी सवाब मिल रहा है, वालदेन को अगर दे रहे हैं तो एहसान का, बिर का भी सवाब, नेक इंतहाई अव्वल दर्जे की नेकी का भी सवाब मिल रहा है। वमा तफ़अलू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, और जो भी तुम नेकी कमाओगे अल्लाह ताला उसको जानते हैं। और आगे जाके दोबारा फिर से वो पूछते थे, यसअलूना का अनिल यसअलूना का माजा युनफिकून, दोबारा उन्होंने पूछा कि हम या रसूलल्लाह हमें बताइए कि, वो पूछते हैं आपसे कि हम क्या खर्च करें। ठीक है, तो वहां पर अल्लाह ताला ने क्या बताया था, कुलिल अफ, कह दीजिए कि जो भी जरूरत से ज्यादा है ना वो कर दें खर्च। ठीक है, जरूरत, अब हमारी जरूरत से ज्यादा कितनी सारी चीजें हैं, तो वो जितनी जरूरत से ज्यादा चीजें वो अल्लाह के रास्ते में दे दे। यहाँ पर अब अल्लाह ताला मजीद ओपनली बता रहे हैं कि सबसे पहले प्रायोरिटी पे उन लोगों को दो जिन्होंने अपने आप को अल्लाह के रास्ते में मुख्तस कर रखा है। अब देखिए, इसमें जो मदरसों के स्टूडेंट्स वगैरह हैं या मस्जिदों में जिन्होंने अपने आप को मुख्तस मतलब खास कर रखा है, स्पेसिफिकली अपने आप को उस जॉब के साथ रिलेट कर दिया है, उस जॉब के साथ अपने आप को फिक्स कर दिया है अपने आप को उस काम के लिए, जैसे मौज़िन है कोई, अजान देने वाला है, उसने उसी को अपना काम बना लिया, वही करता है वही रहता है, इन लोगों को इतना कम पे किया जाता है आपको पता ही है। फिर कोई नमाज पढ़ा रहे हैं जो लोग, इमामत कर रहे हैं, अब अक्सर इमामों को इतना कम पे किया जा रहा होता है, तो ये लोग जो भी अल्लाह के रास्ते में काम कर रहे हैं, जो भी अल्लाह के लिए काम कर रहे हैं, उनको आइडेंटिफाई करके उनको सबसे पहले दिया जाए। ला यस्ततिउना दरबन फिल अर्दी, नहीं वो इस्तताअत रखते दरबन चलने फिरने का, फिल अर्दी जमीन में, यानी जमीन में चल फिरकर माश कमाने की इस्तताअत वो नहीं रखते, यानी वो अगर एक बंदा 5 वक्त दिन में अजान दे रहा है, नमाज दे रहा है, वो जॉब नहीं कर सकता, उसके पास अब टाइम नहीं है कि वो जॉब करे। जो बच्चे मदरसों में पढ़ रहे हैं, फुल टाइम पढ़ रहे हैं, हॉस्टल्स में रह रहे हैं, उनके पास अब टाइम नहीं है कि वो बीच में से अर्निंग की भी कोई अपॉर्चुनिटी अवेल करें, तो ऐसे ये लोग इस्तेतात नहीं रखते, तो ऐसे लोगों को फिर दीजिए। क्योंकि पुराने जमाने में तो थी ही तिजारत वगैरह, उसमें तो फिर बहुत ज्यादा टाइम लगता था, अभी तो फिर चले कोई ऑनलाइन जॉब्स आ गई हैं जिसमें आप एक दिन में थोड़ा काम भी कर रहे हैं तो यू आर अर्निंग समथिंग, लेकिन उस जमाने में तो ऐसा नहीं था। अभी भी ये आयात अप्लाइड हैं जैसे मैंने बताया, और उस जमाने में भी थी। तो यह सब हमुल जाहिलु अग्निया मिनत तअफ्फुफ, समझते हैं उनको, यह सब हसब होता है समझना, ठीक है, समझते हैं उनको अल जाहिल, जो जाहिल लोग है ना, नावाकिफ लोग हैं, जाहिल कौन होता है, जिसको इल्म नहीं है, तो जिनको पता नहीं है ना वो लोग क्या समझते हैं, अग्निया इनको अग्निया समझते हैं, गनी समझते हैं, कि इनको किसी चीज की कोई जरूरत ही नहीं है, इनके पास तो है, मालदार हैं ये, मिनत तआफुफ, तआफुफ मतलब उनकी खुददारी की वजह से, तो उनकी खुददारी की वजह से उनको क्या समझते हैं कि उन तआफुफ मतलब कि वो सवाल नहीं कर रहे ना आगे से,
तो उनके ना सवाल करने की वजह से, तहफुफ करने की वजह से, उनकी खुददारी की वजह से समझते हैं कि वो तो बहुत खुशहाल है, मतलब कि इसी तरह जरूरतमंद इंसान है, उसने अल्लाह के रस्ते में खुद को मुकर्रर किया हुआ है या किसी वालदैन ने बच्चों को किया हुआ है, लेकिन वो कभी किसी से सवाल नहीं करते। सवाल करना मतलब मांगना, चीजें मांगना, पैसे मांगना, भूख लगी हुई है मांगना, और सबर कर रहे हैं और खुददारी दिखा रहे हैं कि नहीं हम नहीं मांगेंगे। ठीक है, तो खुददार लोग, गैरतमंद लोग असल में ऐसे होते हैं कि किसी से मांगते नहीं है कुछ, चाहे जितनी भी जरूरत हो। तो ये जो ना मांगना है ना, इसके बहुत ज्यादा बेनिफिट्स हैं। इवन कियामत के दिन भी जो लोग ना मांगना ना, असल में तवक्कल है अल्लाह के ऊपर, ठीक है, कि अल्लाह मुझे देगा, अल्लाह ताला मेरी जरूरत को पूरी करेगा, अल्लाह ताला मेरे लिए सबब क्रिएट कर देगा। तो ये जो अल्लाह पर हाईएस्ट लेवल का तवक्कल है ना, ये इंसान को ना इजाजत नहीं देता कि किसी और इंसान के आगे झुके और उसके आगे हाथ फैला ले और उससे मांग ले। ठीक है, इसके अलावा ये भी फैक्टर है कि अल्लाह ने हर एक के अंदर ना एक हया भी रखी है, एक गैरत भी रखी है। तो वो जो हया होती है ना इंसान के अंदर, वो भी उसको किसी के आगे हाथ फैलाने नहीं देती। इंसान को किसी से मांगते हुए शर्म आती है। आजकल आपको भी पता होगा, मैंने भी देखा है, बहुत सारे लोग बड़े ढीठ हो गए हैं इस मामले में, ढिठाई से मांग रहे होते हैं, जैसे कि ऐसे मांग रहे होते हैं, एक दूसरे से हर वक्त मांग रहे होते हैं जैसे कोई मसला ही कोई नहीं है, यानी उन्हें शर्म ही नहीं आती मांगते हुए ना। इवन दोस्तों से हर वक्त मांग रहे हैं, फ्रेंकली मांग रहे हैं, हालांकि दोस्त से मांगते हुए शर्म आनी चाहिए, माँ बाप से मांगते हुए भी शर्म आनी चाहिए। कि मैं किसी के भी आगे हाथ फैलाने से इंसान क्या होता है, लेने वाला हाथ बन जाता है, देने वाला हाथ बनाए अपना, अपर हैंड, ऊपर वाला हाथ बनाए अपना। शर्म आनी चाहिए हमें मांगते हुए, हया आनी चाहिए, बेसिकली ये बात कह रही हूँ। खुददारी इतनी होनी चाहिए कि इंसान ना मांगे। मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि क्यामत के दिन वो लोग जो मांगने वाले होंगे, ये मैंने आपको नहीं बताया, ये मैं पहले अब बता देती हूँ, ये वाली हदीस जो बिला वजह अल्लाह ताला ने फरमाया कि आपसे सलम ने हमें बताया, जो बिला वजह दुनिया में मांगते थे ना, बिला यानी जरूरत भी नहीं थी और मांगते रहते थे कि नहीं यार तू ही खाना खिला, कंजूस होते हैं ना कुछ लोग, नहीं यार तू ही खर्च कर, तू पैसे दे मुझे बड़ी जरूरत है, अपनी सेविंग्स कर रहे हैं, अपने संभाल रहे हैं, दूसरों से मांगे जा रहे हैं, दूसरों से मांग मांग के लिए जा रहे हैं, इसमें वो लोग भी आ जाते हैं जो बिला वजह कर्जा ले रहे होते हैं, कर्जा मांग रहे होते हैं, कर्जे के पीछे ऐसे भी बहुत सारे लोग होते हैं, तो कर्जा लिए जा रहे हैं और उन्हें पता है नहीं लेना चाहिए, इसका नुकसान है, फिर भी लिए जा रहे हैं, या फिर दूसरों से हर वक्त मांग रहे हैं। तो आपसे सलम ने क्या बताया, क्यामत के दिन जब वो कब्रों से निकलेंगे ना, तो उनके चेहरे डिसमेंटल हुए हुए होंगे, उनके चेहरों से गोश्त खत्म हुआ हुआ होगा, उनके चेहरे ढांचे होंगे, ढांचे, बाकी बॉडी पूरी बनी हुई है, चेहरा उनका गोश्त ही नहीं है चेहरे के ऊपर, ऐसे चेहरों के साथ वो उठेंगे जैसे वो अपने ही चेहरे का गोश्त नोचते रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह के चेहरों के साथ उठेंगे। और दूसरी हदीस आपको तो, जो मैंने कल परसों बता दी थी, वो तो याद है, वो तो याद होगी आपको, कि जो लोग बिला वजह मांगते हैं ना दुनिया में, तो क्यामत के दिन उनके चेहरों पे ये निशान होंगे, ठीक है, ठप्पे होंगे, वो ठप्पे यही होंगे कि ये मांगा करता था, या और जो भी इसकी डिटेल होगी। मतलब क्या है, दोनों हदीसों का डिसऑनर किए जाएंगे वो लोग, उनको किसी ना किसी तरीके से बेइज्जत किया जाएगा, इस तरह के लोग भी उन्हें देखेंगे तो उन्हें पता चल रहा होगा कि ये क्या चक्कर है, इनको ऐसे क्यों उठाया गया। जैसे आपको मैंने बताया था, जो तकब्बुर करने वाले लोग हैं उनको चूंटियों की तरह, जर्रे की तरह उठाया जाएगा, छोटे छोटे से होंगे वो कयामत के दिन, इतने छोटे छोटे से निकलेंगे कब्रों से, बाकी इंसान बड़े बड़े होंगे, वो उन्हें कुचल रहे होंगे, उनको जगह नहीं मिल रही होगी, इस तरह की बहुत सारी चीजें, और लोग पूछेंगे कि ये इनको ऐसे क्यों उठाया, या ये लोग, वो लोग भी खुद हैरान हो रहे होंगे, तो पता चलेगा कि दुनिया में अकड़ के चलते थे, दुनिया में तकब्बर करते थे, तो अब ये चूंटी की तरह उठे हैं। तो जो इंसान दुनिया में करता है ना, उसी तरह उसके अमल की जजा ना कब्र से ही शुरू हो जानी है, बरजख से, कब्र से ही शुरू हो जानी है, और आगे मैदाने आखरत पे भी नजर आ रही होगी, और आगे जाके जन्नत जहन्नम में तो नजर आनी ही है। इसी तरह जो अजान देने वाले लोग हैं, मुअज्जिन हैं, उन्हें अल्लाह ताला फिर जब उठाएंगे कब्रों से, तो उनको इज्जत दी जाएगी कि हदीस में आता है ना कि उनकी गर्दनें सबसे ऊंची होंगी। ठीक है, गर्दनें सबसे ऊंची होने का क्या मतलब है,
गर्दनें सबसे ऊंची होने का मतलब है कि उनकी इज्जत वाले होंगे वो लोग, ठीक है। सारे उनको देख रहे होंगे तो पहचान रहे होंगे कि हाँ ये मौजिन थे, उनकी नजर आ रहा होगा कि वो सबसे ऊंचे सबसे आला होंगे, ठीक है। इसी तरह हुफास की इज्जत होगी, तो ये इज्जत वाले काम करें और देने वाला हाथ बनाए अपना, लेने वाला मत बनाइए। तो जो ना वाकिफ लोग है ना, वो क्या समझते हैं कि ये खुददारी की वजह से जो मांग नहीं रहा ये क्या है, ये तो खुशहाल ही होगा, इसके पास तो बड़े पैसे होंगे। तारिफुहुम बिसीमाहिम, तुम पहचान लोगे उनको उनके चेहरों से, यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं अगर वो नहीं भी मांग रहे ना तुमसे तो तुम्हें देख के नहीं पता चल रहा, उनकी हालत देख के नहीं पता चल रहा, उनके चेहरे देखो, चेहरे उनके कमजोर हो चुके होते हैं सही गजा ना मिलने की वजह से, या कम गजा मिलने की वजह से, या और कपड़े वगैरह से पता चल रहा होता है, कपड़ों वगैरह के हालात अजीब होते हैं, बॉडी की कमजोरी से पता चल रहा होता है, बीमारियों से पता चल रहा होता है ऐसे। तो तुम उन्हें उनके चेहरों से पहचानो, उनके हालात से पहचानो। अभी समझ आ रही है? देखिए ये फैक्टर आजकल हम भी इग्नोर करते हैं, हम भी ना जब तक कोई हमें अपनी प्रॉब्लम बताता नहीं है ना, हमें भी नहीं पता चलता फलां को कोई मसला है। या तो यहाँ पे तो एक मसला मसला डिस्कस हो रहा है ना कि गरीबी है, उस पर फकीरी है, मिस्कीनी है, तो उसके फकर का नहीं हमें पता चल रहा। लेकिन दूसरा भी कोई इमोशनली डिस्टर्ब्ड है, साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब्ड है, किसी के साथ कोई और प्रॉब्लम कोई मसला चल रहा है, वो भी उन्हें उनके चेहरों को देख के हमें पता चलना चाहिए, उनके हालातों वाकयात का, उनकी बॉडी को देख के चाल से पता चल जाता है, हंसने बोलने से पता चल जाता है, चेहरे की परेशानियां देख के पता चल जाता है, आंखों में पानी देखकर, आंखों में रंग देख के पता चल जाता है, बॉडी लैंग्वेज से पता चलता है। पता चलना चाहिए इंसान को, इतना हसास होना चाहिए, सेंसिटिव होना चाहिए टुवर्ड्स अदर पर्सन नीड्स, बेहिसी हमारे अंदर नहीं होनी चाहिए। वी शुड टेक द क्यूज, क्यूज ले लेने चाहिए, हिंट्स ले लेने चाहिए अगले बंदे के बारे में कि इसकी लगता है कि ये हालत ठीक नहीं है, इसके ये हालात आजकल चल रहे हैं, तो उसकी जो भी हम मदद कर सकते हैं, जिस तरह कोई इमोशनली डिस्टर्ब है तो उससे पूछा जाए कि क्या मसला है, कैसे है वगैरह वगैरह, और उससे बात की जाए, ठीक है। तो इस तरह पहचाना जाए चेहरों से और उस हिसाब से उन्हें मदद ऑफर की जाए। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम उन्हें उनके चेहरों से पहचान लोगे अगर वो खुद से कुछ नहीं भी कह रहे। ला यस अलूना, नहीं वो सवाल करते, अन्नासा लोगों से, इल्हाफन, इल्हाफ होता है, लिहाफ होता है ना जो हम ब्लैंकेट लेते हैं, लिहाफ जो हम में लिपट जाता है, लपेट लेता है हमें, डैट इज लिहाफ, ठीक है। तो इल्हाफन लिपट लिपट कर, लिपट लिपट कर लोगों से सवाल नहीं करते जैसे ये बैगर्स करते हैं, भिखारी करते हैं, पीछे ही पड़ जाते हैं, लिपट लिपट कर सवाल कर रहे होते हैं, पीछे पड़ पड़ कर सवाल कर रहे होते हैं, बार बार मांग रहे होते हैं। कुछ लोग ऐसे भी करते हैं जो उनसे थोड़ी बेहतरीन हालत में होते हैं, रिश्तेदारों वगैरह में से या दोस्तों में से, आज मांग रहे हैं अगले दिन फिर आ जाएंगे मांग रहे हैं, हमारी कामवालियां वगैरह अक्सर ऐसे करती हैं, आज भी मांगे कल भी मांगे फिर परसों फिर मांगे तरसों फिर मांगे, मांगे ही जा रहे हैं, उन्हें कह भी दिया कि नहीं है इस दफा पैसे, फिर भी मांगे ही जा रहे हैं, मांगे ही जा रहे हैं, लिपट ही जाते हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये लोग इस तरह लिपट लिपट के सवाल नहीं करते, गैरतमंद है ये लोग, अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं, लेकिन फखर है इनके ऊपर, फकीर है, मिस्कीन है, तो इनको तुम खुद पहचान लो। अब समझ आ रही है ना, गैरतमंद लोग जो होते हैं चाहे मिस्कीन भी हो वो मांगते नहीं है लोगों से, तो उनको ढूंढ कर असल में देना चाहिए। और अगर कोई ये सोचे ना कि कैसे ढूंढे कैसे पता चले इर्द गिर्द कहाँ पे हैं ऐसे लोग, तो अल्लाह से दुआ करें, आप अल्लाह ताला से दुआ करें, या अल्लाह मेरे पास पैसे हैं, या मेरे पास ये चीजें मैं देना चाहती हूँ किसी को, मुझे समझ नहीं आ रही किसको दूँ, या अल्लाह जो डिजर्विंग है तो उसको मेरे पास भेज दे, या जो डिजर्विंग है मुझे उसका पता चल जाए, मैं उसको ढूंढ लूँ, तो आप दुआ करें, देखें अल्लाह ताला मौका क्रिएट कर देंगे, अल्लाह ताला अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर देंगे, आप ढूंढने वाले बने। वमा तुनफिकु मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम, यही पोर्शन था ना उस आयत का भी, 215 जो हमने पढ़ी, एंडिंग पोर्शन सेम है। और जो भी तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हो माल में से, तो बेशक अल्लाह उसको जानता है, तो अल्लाह को सब पता है, जो जो भी जैसे भी तुम कर रहे हो, खामोशी से तुम उनकी मदद कर रहे हो या नहीं उनकी मदद कर रहे हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। अल्लज़ीना युनफिकून अम्वालहुम, वो लोग जो के देते हैं अपने माल,
अल्लाह के रास्ते में बिल्लैली रात को, वन नहारी और दिन को, यानी दिन रात, ये नहीं कि एक टाइम दिन में फिक्स किया हुआ, एक रात में फिक्स किया हुआ, ऐसे दे रहे, दिन रात अल्लाह के रास्ते में देते हैं। इसका क्या मतलब है? हर वक्त अल्लाह के रास्ते में देते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको बोलूँ ना कि दिन रात काम कर, मैं दिन रात काम करती हूँ, इसका मतलब ये होता है, ये नहीं है कि एक घड़ी दिन एक घड़ी रात, मैं हर वक्त काम करती हूँ, इसका ये मतलब है, फ्रेज है ना ये। तो वो लोग जो कि अल्लाह के रास्ते में दिन रात देते हैं, अपने माल दिन रात दे रहे होते हैं, यानी जैसे जब उन्हें मौका मिलता है वो दे रहे होते हैं, सिर्रन छुप कर भी, सिर रास को कहते हैं ना, तो खुफिया तौर पर भी दे रहे होते हैं, वह अलानियतन अलानिया भी दे रहे होते हैं, खुफिया भी देते हैं, अलानिया भी देते हैं, दिन रात देते हैं, यानी उनका फोकस देने पे होता है, चाहे जैसे भी उन्हें मौका मिलता है, चाहे खुफिया चाहे एलानिया, वो दे रहे होते हैं। फलहुम अजरुहुम, तो उनके लिए अजर है उनका, इंदा रब्बिहिम उनके रब के नजदीक, वल अजर अजर उनका उनके रब के पास, ठीक है, उनके रब के पास है उनका अजर, तो अल्लाह ताला उनको अजर देंगे। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, वला खौफ और नहीं होगा खौफ, अलैहिम उन पर, वला हुम और ना ही वो, यहज़नून हज़न गम, ठीक है, गमगीन होंगे और ना ही वो गमगीन होंगे, तो उन्हें क्यामत के दिन किसी किस्म का कोई खौफ और गम नहीं होगा, और उन्हें पता है कि क्यामत के दिन पता चल जाएगा सबको, तो जन्नत मिलने लगी है, जन्नत मिलने वाली है हमें, तो कोई खौफ और गम नहीं होगा उन्हें क्यामत के दिन। इवन दुनिया में भी इसकी इम्प्लीकेशन है कि कोई खौफ और गम नहीं होगा, मतलब कि दुनिया में भी उन पर अल्लाह, उनको अल्लाह पर तवक्कल इतना मजबूत हो चुका होगा कि कोई गम परेशानियां आती भी है ना, तो भी उन्हें दुनिया में कोई गम और खौफ महसूस नहीं होगा, बल्कि उनका गोल क्या होगा? आखरत होगा, ठीक है। अब यहाँ पर इन्फाक फी सबीलिल्लाह की जो मैक्सिमम डिस्कशन थी ना, डैट इज कवर्ड, डैट इज कम्प्लीट अल्हम्दुलिल्लाह। आगे आयत 275 से क्या बताया जा रहा है, पीछे क्या था, मोस्ट रेकमेंडेड यूज ऑफ योर मनी, आगे 275 ऑनवर्ड्स क्या है, द प्रोहिबिटेड यूज ऑफ योर मनी, पैसे का वो इस्तेमाल जो मना है, ठीक है, और वो क्या है, सूद खाना, अल्लज़ीना याकुलूना रिबा, वो लोग जो के सूद खाते हैं। और अब सूद खाने में आपसे सलम की हदीस क्या है, सूद में इन्वॉल्व हर बंदा वो हराम खा रहा है, चाहे वो सूद देने वाला है, सूद लेने वाला है, सूद लिखने वाला है, सूद को ट्रांसफर करने वाला है, ठीक है, जिस तरीके से भी कोई इंसान सूद में इन्वॉल्व है ना, उसकी बात हो रही है। सूद क्या होता है, इंटरेस्ट इज बेसिकली, रिबा इज बेसिकली एन एक्स्ट्रा मनी अर्न्ड ओवर द मनी, पैसे के ऊपर जो एक्स्ट्रा पैसा कमाया जाता है वो असल में रिबा होता है। तो इंशाल्लाह इसकी डिस्कशन अब हम कल ही स्टार्ट करेंगे, और ये आयत और इससे अगली आयत जो कि दोनों मिलकर रिबा पे बात कर रही होती हैं, और रिबा को, रिबा के अगेंस्ट हमें हुक्म दिया जा रहा है, ये मेन आयतें हैं कुरान मजीद की, 275 एंड 276 आयाज ऑफ सूरतुल बकरा, वो मेन आयाज हैं जो कि रिबा को हराम करार देती हैं, रिबा को अल्लाह से जंग, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करार देती हैं, और उससे हमें सख्ती से यहाँ पे रोका जा रहा है, मना किया जा रहा है। आगे जाके आप देखेंगे रिबा का जिक्र सूरह आल इमरान में भी आएगा, एक आयत में आता है मेरे ख्याल में, थोड़ा सा जिक्र है, टच किया सिर्फ वहां पे, मेन हुक्म इधर ही है, वहां पे सिर्फ टच किया है। और सूरह रूम जो है, मक्की सूरत थी, उसके अंदर भी एक आयत आती है, उसमें भी रिबा को टच किया गया है। ये तीन मेन पॉइंट्स हैं, हो सकता है कोई चौथी जगह भी हो, लेकिन तीन या चार ही हैं, इससे ज्यादा नहीं है, मेरा ख्याल है सूरत निसा में भी जिक्र है, मेरा ख्याल है, लेकिन सूरतुल बकरा, आले इमरान, सूरह रूम, इनमें तो जिक्र है रिबा का, और यहाँ पर मैक्सिमम जिक्र है, ठीक है। तो इंशाल्लाह कल इसको हम डिटेल में रिबा की दोबारा डेफिनेशन पढ़ के, इसके नुकसान और इसकी सारी डिटेल पढ़ते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हमें इनसे बचा के रखे, अल्लाह ताला हमें इंटरेस्ट से, रिबा से, हर तरह के रिबा से दूर रखे, और हमें इन्फाक फी सबीलिल्लाह करने वाला बनाए, और अल्लाह ताला हमारी इबादात को, सदकात को, तालीम को, सबको कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन, वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.